हेलो फ्रेंड, प्राइमैक्स चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको सिखाऊंगा कि किसी भी आपकी वॉशिंग मशीन की मोटर जो होती है, आप उसमें कॉमन वायर को कैसे पहचाने, कैसे आइडेंटिफाई करें। हाँ, कि इस मोटर में ये वाली कॉमन है, ये रनिंग है और ये स्टार्टिंग है। हमें दिक्कत वहाँ पड़ती है दोस्तों, जब हमें पता नहीं होता है कि ये इस मोटर में जो हमारी कॉमन है वो कौन सी है, किस तरह की कॉमन है और कैसे हम पहचानें। तो इसी वीडियो में सब कुछ आपको कवर करने वाला हूँ। साथ में मैं आपको मीटर से ही बताऊंगा, साथ में मैं आपको लाइट से चेक करना ही बताऊंगा, साथ में मैं आप डायरेक्ट तार लगा के भी आपको बताऊंगा। मैं सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों, तो बने रहिए दोस्तों हमारे प्राइमैक्स चैनल पर दोस्तों। और दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा वॉच कीजिएगा। यहाँ पे एक भी स्टेप आपने छोड़ दिया तो आप हो सकता है कि आपका थोड़ा बहुत आपका नुकसान हो जाए, आपको नॉलेज ना मिल पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो यहाँ पे करते हैं शुरू। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, सबसे पहला जो तरीका है दोस्तों कॉमन को पहचानने का, तो हर मोटर पे अगर आप देखे होंगे तो यहाँ पे इस तरीके का आपको एक स्टिकर आपको दिखाई देगा। क्योंकि ये वीडियो मैं आज इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे मेरा जो प्राइमैक्स व्हाट्सएप है, जो प्राइमैक्स ग्रुप है हमारा, वहाँ पे आज इस तरीके की दोस्तों यहाँ पे हमारे सवाल पूछे जा रहे थे कि हाँ सर ये बताइए कि कॉमन हम इसकी मोटर की कैसी है, कौन सी है। तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ जिससे कि जो नए हैं इस फील्ड में, जिनको पता चल सके कि हमारी जो मोटर होती है उसमें कॉमन कौन सी होती है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे स्टिकर है इस तरीके का, और आप यहाँ पे भी देख रहे हैं, यहाँ पे भी एक, यहाँ पे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि यहाँ पे भी एक हमारा डेमो बना हुआ है कि हमारी कॉमन रनिंग स्टार्टिंग कौन सी है। तो ये तो है हमारी दोस्तों यहाँ पे हमारी स्पिन की बात। वॉश में भी आप इसी तरीके से आप पहचान सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये वाला जो आपका पॉइंट है, जैसे कि फ्रेंड आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये एम जो बना हुआ है ये हमारा मोटर है। ये वाला जो आप देख रहे हैं एम बना हुआ ये हमारा मोटर है। और ये वाला जो वायर आपका आ रहा है यहाँ को आ रहा है, और यहाँ को आपको यहाँ से कुछ इस टाइप का कुछ नाली सा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो ये हमारा कैपेसिटर लगेगा, मतलब कि इस पे और इस पे। मतलब यहाँ पे आप देख रहे हैं रेड और व्हाइट। रेड और व्हाइट का मतलब होता है कि एक वायर में दो कलर होते हैं हमारे। आप ये देख रहे हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे व्हाइट भी आपको दिख रहा होगा और रेड भी दिख रहा होगा। व्हाइट और रेड मतलब कि ये वाला जो आपका वायर है, रेड और व्हाइट आपको दिख रहा होगा, बहुत ही आसानी से ये दिख रहा होगा। रेड और व्हाइट आपको दिख रहा है, ये आपका रेड और व्हाइट है। और यहाँ पे ब्लू और व्हाइट, ब्लू और व्हाइट आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था ब्लू और व्हाइट, यहाँ पे दो कलर है। तो इसी तरीके से इन्होंने यहाँ पे ब्लू और व्हाइट लिखा। और आप यहाँ पे देख रहे हैं येलो और ब्लैक, येलो और ब्लैक, येलो और ब्लैक, ये येलो ब्लैक आ गया। तो वायर के बारे में हमने जान लिया है। अब उसके बाद दोस्तों ये हमारी इसमें कॉमन कौन सी है, आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे 135 डिग्री सेल्सियस आपको यहाँ पे टेम्परेचर का कुछ दिखाई दे रहा होगा। तो ये हमारा ये टेम्परेचर के लिए होता है। अब इसमें ये जो हमारा एक यहाँ पे गोल सा बना हुआ है, ये चीज़ जो है, ये दोस्तों यहाँ पे थर्मोस्टेट होता है मोटर के अंदर। वो थर्मोस्टेट काम क्या करता है, जैसे हमारी मोटर हीट होती है या ज़्यादा लोड पड़ने के कारण गर्म हो जाती है, तो ये 135 डिग्री सेल्सियस हीट होने पे ही हमारा कट हो जाएगा। और जैसे ही वो कट हो जाता है तो मोटर हमारी बंद हो जाएगी, ठंडी होगी, फिर उसके बाद नेक्स्ट में वो चल पाएगी। तो ये इसलिए यहाँ पे थर्मोस्टेट दिया हुआ होता है ये वाला। इससे आपको कोई मतलब नहीं है, वाइंडिंग के अंदर होता है, यहाँ पे आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। उसके बाद यहाँ पे हम सीधे चलते हैं येलो और ब्लैक पे। तो ये हमारी कॉमन हो गई, मतलब कि जिसपे आपको ये वाला ये आपको दिखाई दे सिंगल तार। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं सिंगल तार है, और यहाँ पे हमारा कुछ इस टाइप से कुछ लगा हुआ, तो ये हमारा कैपेसिटर लगेगा इस पे। और यहाँ पे जो आपको दिख रहा है सीधा सीधा एकदम, तो यहाँ पे येलो और ब्लैक पे हमारा ये कॉमन है। यहाँ पे आपको बहुत ही आसानी से पता चलेगा ये हमारी कॉमन है, और ये हमारा कंडेंसर के तार लगते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे जैसे ही हम कंडेंसर के तार लगाएंगे तो अब हम एक तो हमारा कॉमन हो गया, तो हमारे 220 वोल्टेज जो जाएंगे, तो एक तो हमारे इस पे जाएगा ही जाएगा। दूसरा तार हमारा ये जो आगे निकला हुआ है, आप यहाँ देख रहे हैं, ये आगे नहीं है, लेकिन ये वाला वायर हमारा आगे है। हो सकता है वायर आपका दूसरा ऊपर हो और नीचे हो, ये आपका कहीं भी हो सकता है। जो वायर आगे निकले हुए होंगे आपको देखिए, ये वायर पे, इन पे हम दोनों पे करंट देंगे। अब जैसे ही हम इन पे करंट देंगे तो जो राउंड है हमारे, वो राउंड हमारे इधर आएंगे। इधर जैसे ही मैं इसको ब्रिक को हटाता हूँ, तो ब्रिक जैसे ही मैं हटाता हूँ तो राउंड हमारे, जैसे ही हमारा करंट जाएगा तो ब्रिक हटाने पे ये हमारे जब राउंड लेगी तो मोटर हमारी इस तरीके से चलेगी। अब हमारे जो यहाँ पे आपको थोड़ा सा आपको नॉलेज मिल चुकी होगी कि हाँ हम कॉमन को कैसे पहचानें। उसके बाद हम यहाँ पे आ जाते हैं दूसरी मोटर पे भी। आप देखोगे तो आप यहाँ पे देखोगे तो येलो और ब्लैक, जैसे कि यहाँ पे आपको येलो और ब्लैक आपको दिख रहा होगा। तो ये रहा दोस्तों यहाँ पे येलो और ब्लैक, ये देखें आप, यहाँ पे येलो और ब्लैक ये है। इसी तरीके से रेड और वाइट है, और वाइट और येलो है, मतलब कि सॉरी ब्लू है। इसी तरीके से यहाँ पे इसके कलर दिए हुए हैं। अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, एक चीज़ आपको नोट करिए कि यहाँ पे आपका कैपेसिटर का यहाँ पे छोटा है और यहाँ पे हमारा ऊपर था।
ये वाला जो पॉइंट है हमारा ये ऊपर था और ये वाला हमारा नीचे था। तो आपका जो भी पॉइंट आगे निकला हुआ हो, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं आगे निकला हुआ है, अब इसमें आपको दिखाई दे रहा होगा 145 डिग्री सेल्सियस, और यहाँ पे हमारा क्या था, यहाँ पे हमारा था 135 डिग्री सेल्सियस। तो आप इससे भी अनुमान लगा सकते हैं कि हाँ हमारे ये मोटर जो है कितने टेम्परेचर बंद होगी और ये मोटर हमारी कितने टेम्परेचर बंद होगी। तो ये हमारा थर्मोस्टेट ये रहा और कॉमन हमारी ये रही। जिस पे भी आपको 145 या कोई भी आपको टेम्परेचर इस टाइप से आपको दिखाई दे तो समझ लेना कि वो हमारी कॉमन है। और कॉमन को आपको पहचानने का एक तरीका और है, जिसपे भी आपको ये दो चीज़ें आपको कैपेसिटर, ये हमारे कैपेसिटर है, अगर ये दो वायर पे आपको लगा हुआ दिखाई दे तो समझ लेना जो तीसरी वायर होगी वो हमारी कॉमन होगी। तो ये इस तरीके से ये हमारी कॉमन हो गई और ये हमारी कॉमन हो गई। तो ये तो रही दोस्तों हमारी इस तरीके की हमारी दोस्तों कॉमन पहचानने की बात। लेकिन अब सपोज कीजिए कि आपकी मोटर पे स्टिकर नहीं है, तब आप कैसे पहचानेंगे कि हाँ हमारी मोटर की कॉमन ये है ये है। तो उसके बारे में बता देता हूँ। उसके लिए आपको ज़रूरत होगी एक मीटर की, क्लैम मीटर हो या आपके पास कोई येलो मीटर हो, उससे आप इसको पहचान सकते हैं। तो चलिए मैं वो भी बता देता हूँ। आप ये दोस्तों हमारे पास येलो मीटर है, जिससे कि मैं आपको वीडियो इसमें पहले भी दे चुका हूँ, लेकिन कुछ वहाँ पे मिस्टेक भी हुई थी कैलकुलेट करने में, वहाँ पे जोड़ने घटाने में कुछ मिस्टेक हुई थी। उसके लिए मैं सॉरी मांगता हूँ, लेकिन वो बहुत पहले की वीडियो है, लेकिन मैं इसमें आपको और थोड़ी सी बारीक तरीके से मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, इसको आपको लगाना है डाइवोड मोड पे। मैंने यहाँ पे डाइवोड मोड पे लगा दिया और यहाँ पे मैंने इसको रख दिया है यहाँ पे। अब मैं इसमें कोई भी आपकी वायर लेता हूँ। अब यहाँ पे जैसे कि मैंने यहाँ पे तीनों वायर ले ली जो कि इस मोटर की है। यहाँ पे देख रहे हैं इस मोटर की ये वायर है तीनों, वो तीन वायर हमने ले ली हैं। और हर मोटर में आप देखोगे तो तीन ही वायर होगी, चाहे वो वॉश की हो या फिर वो स्पिन की हो। यहाँ पे फ्रेंड आप देख रहे हैं मैंने इसको कर दिया है डाइवर्ट मोड पे। अब मैं इसके दो पॉइंटों पे किसी पे भी मैं यहाँ पे मीटर को लगाता हूँ तो आप यहाँ पे देखेंगे 74 हमारे आ रहे हैं, मतलब कि येलो। और हमारे जो ब्लू वाला है यहाँ पे हम देखेंगे तो यहाँ पे हमारे 74 हमारे यहाँ पे आ रहे हैं। तो 74 जो आ रहे हैं मैं इनको लिख लेता हूँ एक बार। 74 यहाँ पे एक पे हमारे यहाँ आ रहे हैं। अब यहाँ पे जैसे कि मैंने यहाँ से इसको सपोज कर लीजिए मैंने यहाँ पे कॉमन माना है, तो उसके बाद मैं रेड पे लगाता हूँ। आप यहाँ पे देखेंगे मैं इसको रेड पे लगाता हूँ। तो रेड पे जैसे ही मैं इसको रेड पे लगाता हूँ तो आप देखोगे यहाँ पे कुछ पॉइंट आएंगे, हमें नज़र आएंगे यहाँ पे पॉइंट। तो यहाँ पे जो पॉइंट आ रहे हैं यहाँ पे हमारे 88 आ रहे हैं, तो मैं यहाँ पे 88 भी लिख लेता हूँ। यहाँ पे मैंने 88 लिख दिए। अब यहाँ पे सपोज कर लीजिए मैंने इसको कॉमन मान लिया है अपने दिमाग में, लेकिन मैं इसको आइडेंटिफाई करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे हमारे आ रहे हैं, तो यहाँ पे 74 हमारे आ रहे हैं और दूसरा हमारा आ रहा है रेड पे हमारे जो आ रहे हैं वो 88 आ रहे हैं। अब यहाँ पे आप सपोज कर लीजिए अब मैं इसको यहाँ से इसको कॉमन नहीं मानता हूँ, अब मैं ब्लू वाली को कॉमन मान लेता हूँ। तो अब मैं यहाँ पे जैसे ही मैं ब्लू वाली को कॉमन मानता हूँ तो यहाँ पे मैं करता हूँ, यहाँ पे हमारे 161 आ रहे हैं और यहाँ पे हमारे क्या आ रहे हैं 74 आ रहे हैं। तो इसको भी मैं लिख लेता हूँ 161 यहाँ पे आ रहे हैं और यहाँ पे 74 आ रहे थे एक में। ठीक है, यहाँ पे ब्लू वाले को कॉमन मानते हैं। तो अब मैं रेड वाले को कॉमन मानता हूँ और इसको लगाता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे 88 और यहाँ पे अगर मैं लगाता हूँ तो 161 आ रहे हैं। यहाँ पे अगर मैं मानता हूँ तो 88 आ रहे थे और यहाँ पे हमारे 161 आ रहे थे। तीनों को हमने कॉमन मानते हुए सबके पॉइंट हमने यहाँ पे लिख लिए। आप अपने दिमाग में भी कर सकते हैं, इतना कैलकुलेटर लगाने की जरूरत नहीं है। उसके बाद हमारे इनमें कॉमन कौन सी है फ्रेंड, आप यहाँ पे देख रहे हैं बहुत ज़्यादा मिस्टेक आपको दिखाई दे रही होगी, लेकिन यहाँ पे हम इसको कॉमन कौन सी मानते हैं। आप सपोज कर लीजिए कि जैसे कि मैंने यहाँ पे लगाया और यहाँ पे लगाने के बाद ब्लू पे लगा रहा हूँ तो 74 आ रहे हैं हमारे, और यहाँ पे लगा रहा हूँ तो यहाँ पे हमारे 88 आ रहे हैं। अब 88 और 74 ये हमारे प्लस होने चाहिए, मतलब कि 74 और हमारे 88 यहाँ पे हमारे प्लस होने चाहिए, तो वो हमारे कैपेसिटर के वायर हो जाएंगे। अब यहाँ पे मैं इसको और इसको यहाँ पे लगाता हूँ तो आप देखोगे 61 यहाँ पे हमारे हो रहे हैं, मतलब कि 61 का मतलब हो गया हमारे 4 और 8। आप फ्रेंड यहाँ पे देखोगे तो 100 यहाँ पे 162 आ रहे हैं, मतलब कि कोई दिक्कत नहीं है, एक पॉइंट इधर या उधर हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे 74 और 88 हमारे आ रहे थे, वो किस पे आ रहे थे, इन दोनों पे, येलो वाले पे, सॉरी ब्लू वाले पे और रेड वाले पे, हमें दोनों को मिला के यहाँ पे हमारे
यहाँ पे 62 हो रहे हैं, मतलब कि अगर हम इसको कॉमन मानते थे तो यहाँ पे हमारे दोनों प्लस हो रहे हैं। अगर मैं किसी और को कॉमन मानता हूँ तो यहाँ पे कोई से भी प्लस में हमारे नहीं आ रहे हैं दोस्तों। तो यहाँ पे हमारी जो है येलो वाली हमारी कॉमन हो जाती है। तो आप यहाँ पे इस तरीके से आप आइडिया लगा सकते हैं। तो जैसे ही मैं आपको एक बार और कंफर्म कर देता हूँ, यहाँ पे फ्रेंड मैं एक बार और कंफर्म कर देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे आपने येलो वाले पे लगाया और ब्लू वाले पे लगाया, तो यहाँ पे हमारे जो भी पॉइंट आ रहे हैं A to Z कोई से भी पॉइंट आ सकते हैं, यहाँ पे 74 से अलग भी पॉइंट आ सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे रेड वाले पे लगाता हूँ, तो रेड वाले पे जो भी आपके पॉइंट आ रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे 88 आ रहे हैं, तो ये 88 और 74 यहाँ पे हमारे प्लस होने चाहिए। जैसे कि यहाँ पे मेरे प्लस हो चुके हैं, 161 आ चुके हैं, तो ये हमारे प्लस हो चुके हैं। तो इस पर हमारे कैपेसिटर के वायर लगेंगे। और अब कैपेसिटर के वायर लगने के बाद हमारे जो राउंड रहेंगे, अब किस पे देना है, एक तार तो हमारा इस पे लगेगा और हमारा दूसरा इस पे लगेगा। अब फ्रेंड जैसे कि ये वाले जो हमारे दो वायर थे यहाँ पे प्लस हो रहे थे, उन पे हमारे इस तरीके से कंडेंसर लगेंगे। जो आपके कंडेंसर जो वॉशिंग मशीन में होता है वो कंडेंसर हम यहाँ पे लगाएंगे। अब यहाँ पे एक तार हम इस पे देंगे। अब आपको कन्फ्यूजन हो रही है कि दूसरा तार हम किस पे दें। अब आपको नहीं पता, ये स्टिकर नहीं है आपके पास, तो जो राउंड आपके इधर की साइड में आ रहे हो, इधर की साइड में जो भी राउंड आ रहे हो आपके इधर की साइड में, तो आप उस पर लगा दीजिए। अब फ्रेंड हम इसकी करते हैं टेस्टिंग करने के लिए आपको एक तार इस पे लगाना है और एक किसी पे भी लगा दीजिए आप। जैसा कि आप समझते हैं, मैं यहाँ पे रेड वाले पे लगाता हूँ। जब रेड वाले पे जैसे ही मैं यहाँ पे लगाता हूँ तो राउंड हमारे उल्टे आ रहे हैं। आप देख रहे हैं मैं सीरीज पे लगा रहा हूँ इसलिए हल्की है, तो यहाँ पे मेरे राउंड जो है उल्टे आ रहे हैं, बल्कि मेरे राउंड इधर की साइड में को आने चाहिए। मैं दूसरे पारे पे लगाता हूँ, तो दूसरे वाले पे जैसे ही मैं लगाता हूँ तो राउंड हमारे इधर की साइड में आ चुके हैं। तो ये हमारे बिल्कुल सही कनेक्शन है। जो भी आपका वायर अगर नहीं पता, आपको स्टिकर नहीं है, तो आप इस तरीके से चेक कीजिए, फिर उसको इस तरीके से करंट देके भी आप चेक कर सकते हैं। ये मोटर हमारी बिल्कुल सही घूम रही है और इस तरीके से हम कॉमन पहचानते हैं। आज मेरा व्हाट्सएप पे जो भी मैसेज था इस तरीके का, वो आपको यहाँ पे बहुत ही आसानी से, बहुत ही प्यार के साथ आप इस तरीके से सीख सकते हैं। आई होप दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ जानकारी जरूर मिली होगी। वीडियो आपको पसंद आए तो दोस्तों लाइक जरूर करें, जिससे कि मेरा मनोबल बढ़ता रहे और साथ में और अच्छी अच्छी वीडियो आपको देता रहूँ। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फो साथ। ओके बाय बाय।